Hello, 12th standard, and welcome to English class. Today we are going to do the first poem from your English textbook, My Mother at 66. It is written by Kamala Das. Before I move towards the poem, let me first tell you something about the poet. Kamala Das was an Indian poetess. Kamala Das was an Indian poetess. She was born in Kerala in 1934. She wrote under the pen name. What is the meaning of pen name? जो writers होते हैं, जो poets होते हैं, right? जो लिखते हैं, वो अपना real name नहीं लिखते हैं. वो अपना मतलब whatever writings they do, अपनी stories वगैरह extract poems लिखने के बाद कोई पर्टिकुलर अपना एक पेन नेम बनाते हैं और वो लिखते हैं, राइट? जैसे अभी अपनी मीटिंग में एक बच्चा था जिसने अपना रियल नेम ना लिखा था और उसने लिखा था मॉर्निंग स्टार, है ना? तो उस तरह कमला दास जो थी, शी वुड राइट अंडर द पेन नेम ऑफ माधवी कुट्टी. व्हाट वाज हर पेन नेम? माधवी कुट्टी. Her works are based on human relationship. मतलब उनकी जो जितनी भी writings हैं, उनकी poems या stories या whatever, she mostly wrote on the on human relationship. Human relationships में उन्होंने बहुत सारा work लिखा है. This poem, this My Mother at 66, is also a very good example of human relationship. In this human relationship example, what she has given is about mother and daughter, right? This mother and daughter relationship is very strong relationship. Okay, so in this poem, Kamala Das has described a relationship between a mother and daughter, which is a beautiful bonding. This poem is emotional. This is an emotional poem. Because in this poem, poetess is relating her personal experience. Yahan par poetess ne apna personal experience share kiya hai. And that experience is very emotional. In this poem, poetess is describing her feeling towards her mother. Right? She has described her feeling towards a mother who is growing old. Poetess ki jo mother hai, wo old ho rahi hai, yani boodhi ho rahi hai, right? Mother's age is 66, she's growing old. So the poetess has described her feeling. Poetess is also describing her feelings, her love, her attachment towards her mother. And most important, poetess is talking about the fear of separation. इस poem में poetess अपना love, अपना attachment जो उसका mama के साथ है, उसकी जो bonding है अपनी mother के साथ, वो तो describe किया है, लेकिन उन्होंने most important describe किया है fear of separation. अब what fear of separation? क्योंकि mother is becoming old, mother is growing old, mother जो है वो बूढ़ी हो रही है, right? So here she is scared that her mother will leave her alone. Mother की death हो जाएगी, she will be left alone. एक ये separation भी है. दूसरा, she is not staying with her mother, she is married, she is staying somewhere else, and she's come to visit her mother. यहाँ पर इस poem में poetess जो है, she has come to visit her mother. तो mother से मिलने के बाद she is going back to her home. तो वो भी एक separation है. तो एक fear of separation जो है, उन्होंने describe किया है इस poem में, right? So let us read. What is Kamala Das telling us? Driving from my parents' home to Cochin
Last Friday morning, I saw my mother beside me. Nose open-mouthed, her face ashen like that of a corpse, and realized with pain that she thought away and looked but soon. Put that thought away and looked out at young trees printing, the merry children spilling out of their homes. But after the airport security check, standing a few yards away, I looked again at her van play as a late winter's moon and felt that old, familiar ache, my childhood's fear. But all I said was, "See you soon, Amma." All I did was smile and smile and smile. Right? This is a poem. Now let me just explain it to you. Driving from my parents' home to Cochin last Friday morning. Yahan par poetess bol rahe hain ki it was Friday morning and the poetess was driving from her parents' home to Cochin airport. पर जो पोएटर्स जो है वो किसको देखने आई है, किसको विजिट करने आई है, अपनी मदर को. अब वो अपने खुद के घर जा रही है, शी इज गोइंग बैक होम, पेरेंट्स होम से अब वो अपने घर जा रही है. तो शी इज ड्राइविंग फ्रॉम हर पेरेंट्स होम टू कोचीन एयरपोर्ट. ओके, आई सॉ माई मदर बिसाइड मी. अब जब वो ड्राइव करे, मतलब वो गाड़ी में, कार में एयरपोर्ट की तरफ जा रही है, तो पोएटस के साथ कौन है, उनकी मदर भी है. पोएटस जब एयरपोर्ट जा रही है तो पोएटस के साथ उनकी मदर भी है कार में, और वो अपनी मदर को देखती है. मदर हु वाज सिटिंग बिसाइड हर, उनकी मदर जो उनके पास में बैठी है. एंड व्हाट वाज मदर डूइंग, व्हाट वाज मदर डूइंग. And she sees while she was on her way to the airport, mother was sitting beside her in the car, right? And the mother was dozing. Mother was dozing, matlab mother was sleeping. Doze ka matlab kya hota hai, to sleep. So mother was dozing, yani mother was sleeping. Mother jo 66 years ki ho gayi thi, mother who was 66 years old, wo car mein अपनी डॉटर के साथ पास में बाजू में बैठी थी. और पोएटस अपनी मदर को देखती है, और वो क्या देखती है कि मदर जो है वो डोज कर रही है, वो सो रही है. तो जब माँ, जब पोएटस देखती है तो क्या देखती है पोएटस, कि जो उनकी मदर जो थी वो डोज कर रही है, सो रही है कार में. और कैसे सो रही है, कैसे सो रही है, शी सॉ दैट हर मदर इज डोजिंग, हर माउथ वाज ओपन. उसकी मदर का मुंह खुला हुआ था जब वो सो रही थी. हर फेस एशन लाइक दैट ऑफ हर कॉर्प्स, और उनका जो फेस जो था, मदर का जो फेस था वो कैसा था, पेल, बहुत पेल लग रहा था. और लाइक अ डेड पर्सन, उनका फेस, उनकी मदर का जो फेस था, इट वॉज पेल एज अ डेड पर्सन, राइट. एंड रियलाइज विद पेन, तो जो पोएटिस थी शी कुड रियलाइज द पेन ऑफ अ मदर्स फेस. मतलब मदर का भी जो फेस था वो इतना पेल था, एज इफ लाइक की बहुत पेन हो. और पोएटिस जो थी वो भी पेन में थी, क्योंकि वो अपनी मदर को इतना डल देख रही थी, जिनका फेस इतना पेल था, है ना. यहाँ पर जो मूड बताया है पोएटिस का, यह द मूड ऑफ द पोएटिस इज सैड. ऑब्वियस है क्यों सैड है पोएटिस का मूड, बिकॉज शी इज गोइंग बैक, वो अपने वापस जा रही है. फिर दूसरा, वो अपनी मदर को, शी सीइंग हर मदर इन पेन, राइट. पोएट इज सैड, राइट, इन पेन फॉर हर मदर, राइट, बिकॉज उसने वो रियलाइज करी है. पोएट इज, शी इज रियलाइजिंग दैट हर मदर इज ग्रोइंग ओल्ड,
and she is not going to live long. So poetess ko ek fear bhi hai. Poetess has feared that she might lose her mother soon. है ना, तो वो एक मूड जो है पोएटिस का बहुत सैड है. फिर यहाँ पर बोलते हैं एंड रियलाइज विद पेन दैट शी थॉट अवे एंड लुक्ड बट सून पुट दैट थॉट अवे. और क्योंकि वो अपनी मदर को देख रही थी तो वो बहुत सैड फील कर रही थी अभी जो मैंने आपको बताया, तो अपना मूड चेंज करने के लिए, अपना थॉट चेंज करने के लिए, वो सैडनेस जो उनकी थी, वो जो फीलिंग्स उनकी जो सैडनेस की थी, उसको चेंज करने के लिए पोएटिस ने क्या किया, शी स्टार्टेड लुकिंग आउट ऑफ द विंडो ऑफ द कार. व्हाट डिड शी डू एंड लुक्ड आउट एट यंग ट्रीज प्रिंटिंग. तो मदर जो एक साथ बैठी थी एक पास में, मदर को देखकर वो बहुत सैड फील कर रही थी, तो अपना मूड चेंज करने के लिए व्हाट डिड शी डू, शी लुक्ड आउट ऑफ द विंडो ऑफ द कार. और विंडो ऑफ द कार जब उन्होंने देखा, बाहर उन्होंने देखा अपनी कार के विंडो से, तो व्हाट डिड शी सी, शी सॉ यंग ट्रीज प्रिंटिंग. क्योंकि वो जा रही थी तो जो रास्ते में जो यंग ट्रीज जो थे, जो ग्रीनरी थी, राइट, तो वो उनको देख रही थी. बाहर का एटमॉस्फेयर कैसा था, यंग, जहाँ पर यंग ट्रीज जो है ब्लूम हो रहे थे, स्प्रिंट हो रहे थे. मेरी चिल्ड्रन स्पिलिंग आउट ऑफ देयर होम्स, मेरी मतलब हैप्पी, हैप्पी चिल्ड्रन जो है स्पिलिंग यानी रनिंग एंड कमिंग आउट ऑफ देयर होम्स टू प्ले आउटसाइड, राइट. तो अब यहाँ पर कंट्रास्ट बताया है, कैसा कंट्रास्ट बताया है, कार के अंदर का एटमॉस्फेयर कैसा है, सैड. क्यों सैड है, क्योंकि वो अपनी मदर को देख रही है, पोएटिस वो बहुत सैड फील कर रही है बिकॉज द मदर इज ग्रोइंग ओल्ड, है ना. और जब वो बाहर देखती है तो बाहर का एटमॉस्फेयर कैसा है, हैप्पी, ग्लैड, चीयरफुल, राइट. क्यों, क्योंकि वो बाहर जो एटमॉस्फेयर देख रही है, वो देख रही है कि यंग ट्रीज आर स्प्रिंटिंग, हैप्पी मैरी चिल्ड्रन आर रनिंग आउट ऑफ देयर होम्स एंड प्लेइंग ऑन द स्ट्रीट. बाहर का एटमॉस्फेयर जो है वो पूरा कैसा है, कंट्रास्ट है, है ना. शी स्टार्टेड लुकिंग आउट ऑफ द विंडो, शी सीज यंग ट्रीज ऑन द रोड साइड दैट सीम टू बी रनिंग फास्ट. शी ऑल्सो सीज मैरी हैप्पी चिल्ड्रन रनिंग आउट ऑफ देयर homes in joy, right? अब ये all these things, ये young trees sprinting, merry children running, they are all opposite and contrast to the aging face of her mother, right? But after the airport security check, standing a few yards above airport पर पहुंच गए हैं. अब एयरपोर्ट पे जब हम पहुंचते हैं तो सिक्योरिटी चेक हमें करवाना पड़ता है. सिक्योरिटी चेक के बाद जब वो अंदर गई तो दूर से अपनी मदर को देखती है, स्टैंडिंग अ फ्यू यार्ड्स अवे. आई लुक्ड अगेन एट हर, हर मतलब कौन, मदर. अब यहाँ पर पोएटिस इज सेइंग सिक्योरिटी चेक मेरा हो गया और फिर मैं दूर से अपनी मदर को फिर से मैं देख रही थी. और कैसा उन्होंने देखा, फिर व्हाट डिड शी लुक, वैन प्ले, वैन मतलब कलरलेस, डल, सैड, कलरलेस, अनहैप्पी, पेल उनकी मदर दिखाई दे रही थी, राइट. आफ्टर शी रीच्ड द एयरपोर्ट, पोएटिस वेंट थ्रू द सिक्योरिटी चेक एंड व्हेन शी वाज अबाउट टू लीव, सो शी अगेन ग्लांस्ड एट हर मदर, मतलब शी लुक्ड एट हर मदर from a distance and a mother's face was pale, sad, as a late winter's moon and felt that old. अब यहाँ पर किससे compare किया है a poetess ने अपनी mother का face, late winter's moon, right? किससे compare किया है, late winter's moon. Winter का moon कैसा होता है, pale होता है ना. Winter का moon कैसा होता है, होता है. Winter's moon does not have
रेडियंस और चार्म. विंटर का मून को आप देखो कि विंटर का मून है ना शाइन नहीं करता है, चार्म नहीं होता है उसमें, रेडियंस नहीं होता है, बिकॉज इट इज हिडन, इट इज हिडन, इट इज डल, इट इज फेडेड, है ना. तो अपनी मदर का जो फेस है, पेल फेस जो है, पोएटिस इज कंपेयरिंग इट हियर विद विंटर्स मून विच इज विच डज नॉट हैव एनी रेडियंस और चार्म, इट इज हिडन डल एंड फेडेड. Because the poet is feeling that the old familiar, then it says, but all I said, no, felt that old familiar ache, my childhood's fear. और यहाँ पर mother बोलती है, यहाँ पर जो poetess जो है, sorry, poetess बोलती है कि poetess को familiar ache, ache का मतलब क्या होता है, pain. Poetess को अपने heart में pain हो रहा है. कैसा pain हो रहा है? Familiar pain. ऐसा पेन जो उसको चाइल्डहुड में होता था. अब चाइल्डहुड में कैसा पेन, देखो जब हम बच्चे होते हैं तो वी आर वेरी क्लोज टू आवर पेरेंट्स, वी आर वेरी क्लोज टू आवर मदर, है ना. तो थोड़ी देर के लिए भी मम्मा अगर इधर उधर हो जाती हैं तो वी डोंट लाइक इट, वी आर गेटिंग स्केयर्ड, वी वॉन्ट आवर मदर बिसाइड अस, है ना, हमें डर लगने लगता है हमारी मदर के बिना. तो वैसा ही पेन आज फिर से इस बड़ी एज में भी पोएटिस को हो रहा था. क्यों? क्योंकि शी वाज फीलिंग दैट हर शी माइट लूज हर मदर. द पोएटिस फेल्ट एन ओल्ड फैमिलियर एक, या पोएटिस वाज फीलिंग नॉस्टैल्जिया, मतलब उनकी पास्ट मेमोरीज आ रही थी. व्हेन शी वाज एक्सपीरियंसिंग द सेम फैमिलियर काइंड ऑफ एक और फियर व्हेन शी यूज्ड टू फील इन हर चाइल्डहुड of losing her mother, right? तो वो ही सेम फियर जो है पोएटिस को आज भी ओवर पावर कर रहा था, राइट. एंड शी स्पोक बिकॉज शी डिड नॉट हैव एनी वर्ड्स टू हर मदर, बट ऑल आई सेड वॉज सी यू सून अम्मा, बिकॉज शी डिड नॉट हैव एनी वर्ड्स टू स्पीक टू हर मदर. सिर्फ उसने एक ही चीज बोली, क्या बोला, सी यू सून मम्मा. He only said that, and all I did was smile and smile and smile. Why she didn't say anything? Because कुछ और बोलती तो उसके emotions बाहर आ जाते, शायद वो रो देती. She didn't want to show her emotions to her mom कि she's feeling very sad. तो वो सिर्फ अपनी mother को goodbye कर बोलती है, see you soon, amma. और फिर दूर से वो सिर्फ अपनी mother को देखकर smile करती है, right? She only smiles at her mother. This is a very small poem written by Kamala Das. Let us discuss the literary device. What is the meaning of literary device? Figures of speech, right? The first literary device used over here is simile, right? Which is the first literary device used over here? Simile. Where is the simile used? Her face ashen like that of corpse. Right? You can see this. Her face ashen like that of corpse. Here the mother's face is compared to a dead body. The word like, as, used in comparison. That is why it is called simile. Hai na? Second, yahan par jo figure of speech use kiya hai ya literary device use kiya hai. वो है पर्सोनिफिकेशन. व्हाट इज दिस पर्सोनिफिकेशन यूज्ड ओवर योर? यंग ट्रीज प्रिंटिंग, यंग ट्रीज प्रिंटिंग, यंग ट्रीज प्रिंटिंग. योर द फिगर ऑफ स्पीच यूजेस पर्सोनिफिकेशन. व्हाई पर्सोनिफिकेशन? बिकॉज यहां पर क्या है, यंग ट्रीज. What is personification? When non-living thing is given the quality of a living being, hana, it is called personification. So the trees are given the quality of, yes, the personification. Next, again, winter's moon, right? Winter's moon. Matlab niche jo hai, wane pale as winter's moon. This is used over here. Figure of speech is simile.
Which figure of speech is used over here? Simile. Vain play pale as winter's moon. Simile. The mother's face is compared with winter's moon. Then repetition. All I did was smile and smile and smile. Right? Now, which is this figure of speech or literary device? Repetition. Repetition. Okay? These are the figures of speech used in this poem. This poem gets over.